सो हेलो वेलकम दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है वी आर टेक्नो में। सो हम अनबॉक्सिंग करने वाले आज का ये है वायरलेस कीबोर्ड, जो कि वायरलेस कीबोर्ड और माउस दोनों है। और ये टैब के लिए भी यूज होता है, टीवी पर भी लगा सकते हैं, मोबाइल में भी लगा सकते हैं, हर किसी चीज़ में लगा सकते हैं। अगर छोटा है, कंफर्टेबल है, देखिए इसका डिज़ाइन लुक देखिए इसके। देखिए ये कीबोर्ड है और ये रहा माउस। वायरलेस, दोनों वायरलेस है। आप माउस देखिए, माउस की डिजाइन देखिए, क्वालिटी देखिए, पूरा एकदम। आप इसको यूएसबी से भी यूज कर सकते हैं और ब्लूटूथ से भी कनेक्ट कर सकते हैं। और इसको चार्ज करना पड़ेगा टाइप सी से। तो आप देखिए इसका, ये देखिए ऑन हुआ, ब्लूटूथ ऑन हो गया है और ये यूएसबी से ऑन हुआ। सो इसका लुक देखिए। इसको साइड में रख देते हैं और कीबोर्ड को देखिए, कीबोर्ड को पन्ने से निकाल देते हैं। क्या लुक है, पूरा वजन के हिसाब से तो हल्का है, ज़्यादा नहीं, कम से ज़्यादा से ज़्यादा 100 ग्राम होगा। ये देखिए इसकी पीछे से क्वालिटी देखिए, और क्वालिटी देखिए दोस्तों, कलर वगैरह एक नंबर कलर है। सभी पूरा जो कंप्यूटर का ओरिजिनल कीबोर्ड आता है पूरी उसी की तरह दिख रहा है। और थिन देखिए, इसकी थिकनेस देखिए कितनी छोटी है, पतला है, तो बहुत पतला है। ये मोबाइल से भी बहुत पतला है। ये देखिए दोस्तों, इसकी बटन देखिए, क्वालिटी देखिए बटन की, सॉफ्ट है। और ये देखिए इसको वाईफाई से कनेक्ट कर सकते हैं, चार्ज जिंग कर सकते, पावर सब दिखाता है। ये देखिए फीचर्स पूरे, जो अपने कंप्यूटर के लैपटॉप के कीबोर्ड में जैसे बटन से, कीबोर्ड से, की बटन से सेम उसी की तरह पूरा सिस्टम बटन दिए। एंटर, F1 F9 वगैरह वो सब बटन इधर दिए। इसकी एक बार थिकनेस देखिए कितना पतला है। और ये टाइप सी केबल से चार्ज होता है, इसको चार्ज करना पड़ता है दोस्तों। और ये देखिए क्या क्वालिटी है। और इसकी जोड़ी देखिए, एक साथ दोनों एक ही दोस्त, देखिए दोस्तों, एक यूएसबी से लगा सकते